स्टूडेंट टाइपिंग विद विकास सर। स्टूडेंट्स देखिए, आप इसको जानते होंगे, ये होता है टाइपराइटर। लेकिन आज के टाइम में टाइपराइटर काफ़ी इम्पोर्टेंट चीज़ है, क्योंकि इस पर टाइपिंग हम सीख सकते हैं। बच्चों को पता नहीं होता कि टाइपिंग अच्छे से कहाँ पे सीखी जा सकती है। कंप्यूटर पे तो आपको हर चैनल पे कहीं ना कहीं मिल जाएगा, लेकिन टाइपराइटर पे आपको कहीं नहीं मिलेगा। हम अपने चैनल के माध्यम से आप तक कुछ आपको इन्फॉर्मेशन देना चाहते हैं, जो आप इस वीडियो को बिल्कुल ध्यान से देखें और इसको बिल्कुल फॉलो करें। चलिए देखिए, ये आपका पेपर होता है A4 साइज़, ये आपका कीबोर्ड होता है, इसको बोलते हैं कैरिज रोड। ये होता है आपका मार्जिन। ठीक, बिल्कुल स्टार्टिंग से, जो बच्चा बिल्कुल स्टार्टिंग से आता है उसके लिए बता रहे हैं हम। देखो, ये वाला जो पॉइंट होता है आपका, ये वाला यहाँ पे 40 डिग्री होता है। 40 डिग्री पे आप पेपर को सेट कीजिए। यहाँ पे आप यहाँ से पेपर को सेट करेंगे तो यहाँ पे ऐसे रोल को घुमाइए। घुमाने के बाद आपका पेपर ऐसे आ जाएगा। ओके, आने के बाद क्या होगा कि आपको दो साइड होते हैं, बोथ साइड। ये वाला इसको बोलते हैं आपका मार्जिन, सॉरी मार्जिन नहीं, इसको रोलर बोलते हैं। ये वाला रोलर, इसको यहाँ पे एक हमारा बटन होता है, तो इसको यहाँ पे धीरे धीरे लेके आएंगे आप ऐसे, सॉरी आप इसको जो ये आपका जो पेपर है, पेपर को बिल्कुल सेंटर में लेके आएंगे आप। सेंटर में लेके आने के बाद आप इसको 5 स्पेस दबाएंगे। यहाँ पे 5 स्पेस, 1 2 3 4 5 स्पेस प्रेस करने के बाद ये आपका मार्जिन लॉक होता है आपका राइट साइड में। तो मार्जिन लॉक को यहाँ पे क्लिक कर देंगे नीचे दबा के, ये अपने आप ही रुक जाएगा। ये रुकने के बाद ये स्टार्टिंग अब आप लेफ़्ट साइड से करोगे, आप सॉरी राइट साइड से करने के बाद सेंटर में लेके आओगे। ये होता है आपका बैक स्पेस। ये आपकी गोदरेज की मशीन है। गोदरेज की आपको मशीन कहीं मिल जाएगी, लेकिन एक रेमिंगटन होता है, एक होता है गोदरेज आपका। या आप बैक स्पेस दबाओगे 5 टाइम्स, ये 1 2 3 4 5, यहाँ पे स्पेस किया और यहाँ पे ऐसे कर दिया, यहाँ पे ऐसे। आपकी जो सीटिंग प्लान है, सीटिंग की अरेंजमेंट ऐसे होनी चाहिए, बिल्कुल ऐसे सेंटर में, कि भाई जो आपकी सीटिंग अरेंजमेंट होती है आपका यहाँ तक आए बिल्कुल, यानी कि 20 से लेकर 25 इंच तक होनी चाहिए आपकी। और जैसे बिल्कुल स्टार्टिंग में जो बच्चा सीखता है ना, ऐसे ही सिखाऊंगा मैं आपको। ये हमारी टाइपिंग की बुक होती है, लेसन 1, फर्स्ट लेसन, सेकंड लेसन, थर्ड लेसन, ये यानी कि 4 लेसन। यहाँ पे आप करेंगे। जो स्टार्टिंग में बिल्कुल स्टूडेंट आते हैं टाइपिंग सीखने के लिए, तो वो हमेशा ऐसे रखते हैं। हमारे सबसे फर्स्ट पॉइंट होता है आपको बैठने का स्टाइल आपको पता होना चाहिए। ऐसे ये फिंगर है, आपके फिंगर को ऐसा रखो, ऊपर उठा के आप, और गर्दन बिल्कुल सीधी होनी चाहिए, पीठ आपकी बिल्कुल सीधी होनी चाहिए। ऐसे रखने के बाद ऐसे रखोगे आप,